एक हरे भरे जंगल में मिट्ठू नाम का एक तोता रहता था। उसकी आवाज बहुत प्यारी थी, इसलिए सब उसे पसंद करते थे। एक दिन जंगल में आग लग गई। सारे जानवर भागने लगे। मिट्ठू उड़ तो सकता था, लेकिन उसने देखा कि उसका दोस्त एक छोटा गिलहरी का बच्चा फंस गया है। मिट्ठू वापस लौटा, अपनी चोंच से उसे पकड़कर बाहर निकाला। आग से तो वो बच गया, लेकिन धुएं से मिट्ठू बहुत कमजोर हो गया। जब जंगल शांत हुआ, सारे जानवर मिट्ठू के पास आए। वे समझ गए कि असली ताकत उड़ने में नहीं, दिल की अच्छाई में होती है। मिट्ठू भले ही कमजोर था, लेकिन आज वो जंगल का सबसे बहादुर तोता बन चुका था।